Hello, hi student. This is Priya, your maths tutor, and once again I welcome you all on my channel Vidya Play. So student, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं फर्स्ट चैप्टर जो हमने ऑलरेडी डिस्कस करा था नेचर ऑफ मैथ्स उसके क्वेश्चंस हम डिस्कस करने जा रहे हैं. So first question क्या है? Who said maths is a science which draws necessary conclusions? Corbett, Locke, Benjamin Perks or none of the above? तो ये हमने पढ़ा है कि बेंजामिन पर्स ने ये दिया था, तो ये हमारे पास इसका आंसर क्या आ गया? ऑप्शन थर्ड, दैट इज फर्स्ट. अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है. मैथ्स इज अ साइंस ऑफ स्पेस, नंबर्स, कैलकुलेशंस और ऑल ऑफ अबव. मैथ्स स्पेस की भी साइंस है, नंबर्स की भी है, कैलकुलेशन की, सो दैट इज ऑप्शन फोर, ऑल ऑफ द अबव इज द करेक्ट वन. नाउ अकॉर्डिंग टू होगमैन, मैथ्स इज द मिरर ऑफ सिविलाइजेशन. होगमैन के अकॉर्डिंग कि मैथ्स क्या है? मिरर ऑफ सिविलाइजेशन. दिस स्टेटमेंट कॉरेस्पॉन्ड्स टू व्हिच वैल्यू ऑफ मैथमेटिक्स? सो कौन सी वैल्यू सिखाता है बच्चे के अंदर? कल्चरल, सोशल और डिसिप्लिनरी. सो सिविलाइजेशन मतलब सिविल से रिगार्डिंग, तो सिविल्स का मतलब क्या होगा यहाँ पे बच्चे के अंदर? सोशल वैल्यू सिखाता है मैथ्स की. ठीक है. अब नेक्स्ट क्या है? Who said that maths is a study of abstract system built up of abstract elements. तो ये हमने पढ़ा था भी कि ये कौन बात करता है? ये डेफिनेशन है अकॉर्डिंग टू मार्शल एच स्टोन. सो डेफिनेशंस के अकॉर्डिंगली मैंने आपको कहा क्वेश्चंस आने के चांसेस हैं. सो ये देखो इस तरह से क्वेश्चंस बन रहे हैं एज पर द डेफिनेशंस. नेक्स्ट क्या है? म्यूजिक इज अ मॉडर्न हिडन एक्सरसाइजेस in arithmetic of maths unconscious of dealing with numbers. It has been taught by, ये हमें बताया है by Leibniz. तो Leibniz बताते हैं इस चीज के बारे में. नेक्स्ट आएगा मेन गोल ऑफ मैथमेटिक्स एजुकेशन इज, कि मैथ्स पढ़ाने का मेन गोल क्या है? कि बच्चों को हेल्प करना, कि मैथ्स को समझने में, उनकी कैपेबिलिटीज को भी डेवलप करने में यूज होता है. चिल्ड्रंस एबिलिटी फॉर मैथमेटाइजेशन और फॉर्मिंग थ्योरीज ऑफ ज्योमेट्री एंड प्रूफ्स इंडिपेंडेंटली. तो बच्चों के अंदर क्या डेवलप करना? मैथमेटाइजेशन की एबिलिटी को डेवलप करना ही इसका मेन क्या है? गोल. नेक्स्ट आ जाता है the definition. Mathematics is a way to settle the habit of reasoning in the mind of children. ये मैंने बताया था बहुत इंपॉर्टेंट है. किसकी डेफिनेशन है? लॉक. मैथ्स इज कंसिडर्ड एज एनिमी ऑफ स्टूडेंट्स? नो. पावर ऑफ माइंड? नो. लैंग्वेज ऑफ माइंड? नो. इट्स एक्सरसाइज ऑफ ब्रेन. सो ऑप्शन 4 इज द करेक्ट वन. द फॉर्म ऑफ ड्रिल मे बी. ड्रिल को कौन से प्रैक्टिस का कैसे कर सकते हैं? ऑरल हो सकता है, रिटर्न हो सकता है, होमवर्क हो सकता है, कैसे हो सकता है? तो हम हर वे से ड्रिलिंग कर सकते हैं, प्रैक्टिस. So all of the above is the correct one. Next देखो हमारे पास नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 10. The complementary written work is. कॉम्प्लीमेंट्री रिटर्न वर्क क्या है? कि रिटर्न का कॉम्प्लीमेंट्री हमारे पास क्या है? होमवर्क. सो यहाँ पे रिटर्न कॉम्प्लीमेंट्री, इसका ऑपोजिट. तो रिटर्न का ऑपोजिट हमारे पास यहाँ पे क्या आ गया? ऑरल वर्क. Which of the following is more helpful in the development of alertness? क्या चीज है जो हमारे अंदर अलर्टनेस? तो अलर्ट हम बता, टीचर हमें कभी कुछ भी सुन सकती है, तो मीन्स ऑरल वर्क हमारे अंदर अलर्टनेस डेवलप करती है. विच इज मोर प्रॉब्लम सेंटर्ड एंड डेमोक्रेटिक. तो डेमोक्रेटिक हमें पता, डेमोक्रेटिक कौन सी होती है? ब्रेनस्टॉर्मिंग. क्रिएटिविटी एंड ओरिजिनलिटी ऑफ आइडियाज डेवलप्ड इन, कि ओरिजिनल आइडियाज होते हैं, क्रिएटिविटी डेवलप होती है, तो ये किसमें होती है? ये भी हमारे होती है ब्रेनस्टॉर्मिंग में. गिवन असाइनमेंट टू स्टूडेंट्स इज अ टेक्निक, AVH, प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग और मैक्सिमम ऑफ टीचिंग. तो ये क्या है? असाइनमेंट की टेक्निक है. इंटरनल क्वालिटीज ऑफ गुड मैथमेटिक्स बुक, कि मैथ्स बुक अच्छी क्वालिटी क्या है? अच्छी प्रिंटिंग होनी चाहिए, साइकोलॉजिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ सब्जेक्ट मैटर, suitable font and font type and size. तो सब कुछ जरूरी होना चाहिए अच्छी मैथ्स बुक के लिए. सॉल्व द अबव. Which technique is based on the principle of activity and individual differences? एक्टिविटी और इंडिविजुअल डिफरेंसेस के बेस पे कौन सी एक्टिविटी होती है? तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस में इसमें सुपरवाइज स्टडी होती है, जिसमें बच्चा क्या करता है कि उसको अलग अलग बच्चे को अलग अलग एक्टिविटीज करवाई जाती है उनके बेसिस, उनके डिफरेंसेस के बेस पे. Which of the following statement is not correct about assignments in maths? Assignment is sort of taking or commitment on the part of learner. ठीक है. ये assignment correlates
Experience with the previous knowledge, correct है. Learning by giving assignment is not suitable for beginners. Is it correct? No. So this is our correct answer. Assignment is work given either before or after, ये भी correct है. So यहाँ पे option third है जो कि incorrect है. Next देखो हमारे पास next आ गया question number 18. सब्जेक्ट मैटर ऑफ मैथ्स. मैथ्स का सब्जेक्ट मैटर कैसा होना चाहिए? प्रैक्टिकल वैल्यूज होनी चाहिए, उसमें डिसिप्लिनरी वैल्यूज होनी चाहिए, कल्चरल वैल्यूज होनी चाहिए, या फिर कैसे? हर तरह की वैल्यूज होनी चाहिए. तो ऑप्शन 4 इज द करेक्ट वन, ऑल ऑफ द अबव. फंडामेंटल ऑफ डिडक्टिव रीजनिंग आर. डिडक्टिव रीजनिंग के फंडामेंटल्स क्या है? उसमें क्या होते हैं? अनडिफाइंड टर्म्स होते हैं, डिफाइंड टर्म्स होते हैं, एक्सियम्स एंड पोस्टुलेट्स होते हैं. सो ऑप्शन 4 इज द करेक्ट वन. टू एप्रिशिएट द वर्क ऑफ मैथ्स corresponds to which value? कि appreciation देना, तो उसमें क्या है? ये cultural value, utilitarian value है, intellectual value या aesthetic, तो ये है aesthetic value. So option third is the correct. अब हम डिस्कस करते हैं नेक्स्ट जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस आए हैं. To be good in maths, one needs to. मैथ्स में अच्छा होने के लिए one needs to have mastery over calculations. One needs to create and formulate problems to abstract thinking, memorize formula, remember solution. तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन सेकंड हमारे पास होगा करेक्ट वन. ठीक है. सो ऑप्शन 2 इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर 22. It is not responding. Wait for a while. Just wait for a second. It is not responding. There's some technical issue. Yes. अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है. पोर्टफोलियो ऑफ मैथमेटिक्स स्टूडेंट्स शुड कैन हैव. कि मैथ स्टूडेंट्स का पोर्टफोलियो में क्या हो सकता है? रिकॉर्ड ऑफ असाइनमेंट्स, वर्कशीट्स, मैथ्स लैब एक्टिविटीज, रिटन अप, राइट अप ऑफ एनी मैथ्स मॉडल, mathematical posters, cards, or any type of problems attempted or generalization. Record of all class units, unit tests conducting during the formative and summative assignments, assessments. Record of his photographs, drawing and artwork. Record of classwork and homework notebooks. So यहाँ पे हमारे पास क्या कि पोर्टफोलियो मैथ्स के स्टूडेंट के पोर्टफोलियो में ये सब होना चाहिए रिकॉर्ड कि असाइनमेंट का, वर्कशीट का, जो लैब एक्टिविटीज हुई है, जो जो उन्होंने मॉडल्स क्रिएट करे, सब चीज का रिकॉर्ड होना चाहिए. नेक्स्ट आ जाता है क्वेश्चन 23. इट इज मोर यूजफुल टू नो हाउ टू मैथमेटाइज देन टू नो अ लॉट ऑफ मैथमेटिक्स. तो ये स्टेटमेंट किसने दी थी? तो ये स्टेटमेंट हमें दी हुई है डेविड व्हीलर ने. सो ऑप्शन 1 इज द करेक्ट आंसर. क्लियर है. नेक्स्ट देखो 24. One of the major reasons for the students' failure in maths at school level is that our assessment process, कि हमारा assessment process क्या है? Emphasizes on testing of procedural knowledge rather than the mathematization of abilities, is gender biased, is more subjective, और more weighted to formative assessment. तो यहाँ पे हमारे पास क्या है कि emphasize उसके procedural knowledge कि कैसे कैसे वो इस procedure को follow करता है, इस पे ज्यादा ध्यान दिया जाता है. The terms mathematical tools refers to mathematical tools से हम क्या समझते हैं? Calculators, rulers, tape measures, protractors, compass, या chart based on formulas, या फिर option third, all types of materials including language, written symbols, meaningful instructions to establish the purpose, और physical model like geoboard 3D. तो इसमें से हमें यहाँ पे क्या है correct one? तो हर type का material उसमें ये सब include हो जाते हैं. Next है CBSE announced the celebration of Ganit Week in the school to commemorate the birth anniversary of legendary mathematician Srinivasan Ramanujan. So here Ganit stands for, Ganit का full form यहाँ पे क्या है? Growing ability in mathematical and numerical innovations and techniques, growing aptitude in numerical innovations and training, growing ability in numerical innovations and training, growing aptitude in numerical innovations and techniques.
सो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन 2 कि उनका यहाँ पे फुल फॉर्म क्या है, ग्रोइंग एप्टीट्यूड इन न्यूमेरिकल इनोवेशंस एंड ट्रेनिंग। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन 27, which one of the following is not a mathematical process? कौन सा मैथमेटिकल प्रोसेस नहीं है? मेमोराइजेशन, मैथ्स में मेमोराइजेशन प्रोसेस तो मैथ्स में नहीं आता, तो दिस इज द फर्स्ट करेक्ट आंसर। सो मेजरमेंट भी इन्वॉल्व होती है, विजुअलाइजेशन भी होती है, एस्टिमेशन भी होती है, बट मेमोराइजेशन नहीं। नेक्स्ट है अनिशा एंड अमित स्टडी इन क्लास 7, स्टार्ट 7 में पढ़ते हैं। Anisha told Amit that if the marks in the maths of each student in class is increased by 5, average would go up by 5। कि अगर क्लास में हर बच्चे के मार्क्स को इंक्रीज करा 5 तो एवरेज भी 5 हो जाएगी। फिर उसने कहा कि ये हर एक नंबर के लिए ट्रू है, बट अमित डजंट एग्री एंड अनिशा प्रूव इट्स बाय टेकिंग द केस एंड इंस्टेड ऑफ 5। तो अनिशा यहाँ पे क्या यूज कर रही है? इंडक्टिव रीजनिंग, डिडक्टिव, कॉमन सेंस या फिर एस्टिमेशन। तो यहाँ पे वो लॉजिक कौन सा यूज कर रही है? डिडक्टिव लॉजिक यूज कर रही है। ठीक है, which one of the following statement is not true about the projects in maths? कि मैथ्स के प्रोजेक्ट के बारे में क्या चीज ट्रू नहीं है? कि they enhance problem solving skills, वो तो डेफिनेटली enhance करते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को। they establish interdisciplinary linkages, वो भी लिंकेज भी डेवलप करते हैं। they make scoring easy in maths, तो इसकी वजह से क्या होता है? स्कोरिंग इजी हो जाती है प्रोजेक्ट्स की वजह से। they promote inquiry skills, ये भी है। तो यहाँ पे ये चीज है जो करेक्ट ऑप्शन है। अब नीता है क्लास 7 की स्टूडेंट, टीचर assigns a lot of survey based projects to mathematics classroom. Purpose of such activity, उसकी इस एक्टिविटी का पर्पस क्या है? To promote problem solving skills, to give an opportunity to students to collect authentic data, break the monotony of the classroom, and to use it as an alternative assessment. तो इनमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सी है? इससे डेफिनेटली प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल बच्चे में प्रमोट होंगी, बच्चे को डेटा कलेक्ट करना भी बच्चों को आएगा, डेफिनेटली आएगा। मोनोटोनी ऑफ द क्लासरूम, ये तो कोई लॉजिक नहीं हुआ, ये नहीं होगा। कैन बी यूज एन ऑल्टरनेटिव असेसमेंट, सो यहाँ पे हमारे पास क्या है? ए, बी एंड डी। सो ऑप्शन 4 इज द करेक्ट आंसर। क्लियर है? सो इसी के साथ हमारे क्वेश्चंस भी सब हमने कंप्लीट कर लिए, इसमें चैप्टर 1 नेचर ऑफ मैथमेटिक्स। ठीक है, नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे इसका नेक्स्ट चैप्टर करिकुलम ऑफ मैथमेटिक्स। सो फॉर दैट स्टे ट्यून्ड, बाय बाय, हैव अ ग्रेट डे, टेक केयर।